Hello students, today we are doing further questions from exercise 2.2. In further questions, already we go through the up to question number 8. Today we start about question number 9. Question is, the age of Rahul and Harun. Two friends or two persons are there. One is Rahul, second is Harun. Are in the ratio 5:7. As I told yesterday also, if anything is given in ratio, you must write the variable x with them and write the different ages. Like the age of Rahul and Harun are in the ratio 5:7. That means age of Rahul is 5x and age of Harun is 7x. We took x as a variable. और जब भी हमारे पास रेशो में आ जाए तो हम रेशो के साथ वेरिएबल कंसिडर करते हुए उनको अलग अलग सेपरेट सेपरेट कर सकते हैं. ये मैंने कल भी डिफाइन किया था आपको. सो 5x एंड 7x हो जाएगा. लेटर द सम 4 years लेटर. 4 years लेटर का मतलब है कि आफ्टर 4 years. इफ टुडे एनी वन हैज द एज 16 years, सो आफ्टर 4 years इट्स 20 प्लस 4. ऐड करेंगे हम 4 को. जब हम 4 years, आफ्टर 4 years या लेटर 4 years की बात कर रहे हैं तो उसमें हमेशा जितने भी एज है वो 4 years ऐड हो जाएगा. 5 years कह दें आफ्टर 5 years और 5 years लेटर कह दें. दैट मीन्स 5 ऐड और सब्ट्रैक्ट हमारे पास कंसिडर किया जाता है आफ्टर 4 years. सो अब अगर प्रेजेंट एज 5x है राहुल की तो आफ्टर 5 years एज कितनी हो जाएगी 5x प्लस 4. हरुण की एज 7x है तो आफ्टर 4 years 4 ऐड करना है 7x प्लस 4. आफ्टर 4 years 4 years लेटर द सम ऑफ द एजेस विल बी 56 years. यानी इन जो दो एज निकाली हमने 5x प्लस 4 और 7x प्लस 4, इन दोनों का सम ऐड करने पर 5x प्लस 4 और 7x प्लस 4 का एडिशन इक्वल्स टू आएगा 56 के. सॉल्व करो इसको. 4 प्लस 4 ऐड करेंगे 8 हो जाएगा. वेरिएबल है x विद वेरिएबल है तो कोफिशेंट्स ऐड हो जाते हैं. 5 और 7 को ऐड करेंगे 12 हो जाएगा. 12x इज प्लस 8. 8 एडिशन में है, दूसरी तरफ जाएगा, सब्ट्रैक्शन में जाएगा. ट्रांसपोज किया हमने 56 में से 8 को सब्ट्रैक्ट करेंगे 48 आएगा. 12 इज इन मल्टीप्लिकेशन डिवाइडेशन में जाएगा. सो 12x इज इक्वल टू 48. एक्स के साथ 12 मल्टीप्लाई में था, डिवाइड में चला गया. 48 में 12 का डिवाइड करेंगे ये हमारे पास आ जाएगा 4 पर जाएगा हमारे पास 12 फोर द 48. ये बन जाएगा 4. सो यहाँ पे आ जाएगा हमारे पास 5 × 4 दैट इज 20 years एंड 7 × 4 दैट इज 28 years. सो द एज ऑफ राहुल इज 20 years एंड एज ऑफ अरुण इज 28 years. इफ यू टुक द रेशियो ऑफ 20 and 28 यू विल गेट द रेशियो 5:7. तो इस तरीके से हमें इस क्वेश्चन नंबर 9 को कंप्लीट करना है. क्वेश्चन नंबर 10 इज द नंबर ऑफ बॉयज एंड गर्ल्स इन ए क्लास आर इन द रेशियो 7:5. दैट मीन्स नंबर ऑफ बॉयज एंड नंबर ऑफ गर्ल्स these are in ratio 7:5. as I told, whenever we get the ratio we will take it as variable x and write them different. so hum dono ko alag alag karenge. alag alag kaise karenge? number of boys let kar lenge 7x and number of girls are 5x. number of girls are 5x. number of boys are 8 more than the girls. यानी बॉयज़ ज़्यादा हैं हमारे पास, ग्रेटर हैं, और गर्ल्स कम हैं, लेसर हैं. अगर बॉयज़ ज़्यादा हैं और गर्ल्स कम है हमारे पास तो कितने कम हैं हमारे पास, लेस कितने हैं 8. यानी इनका डिफरेंस क्या है 8 के इक्वल है.
That means number of boys minus number of girls is equal to 8 according to the question. Ab 7x and 5x both are variable, x like terms, subtract them. 7 minus 5, 2x. 2 is in multiplication, we will take it in dividation. 8 upon 2, 8 upon 2 equals to 4. Put this value 4 in first part and second part, you will get the number of boys. So number of boys are 7 into value of x is 4. So 7 into 4, 28, and number of girls are 5 into 4, that is 20. You can check that whether the difference of these two are 8 or not. It's the difference is 8, hence the number of boys are 28 and number of girls are 20. Usne ye pucha tha, what is the total strength, total class strength? Ab total class strength kya hogi? Total class strength equals to 28 plus 20, that is 48. Answer hai. Question number 11. Baicheng's father is 26 years younger than Baicheng's grandfather and 29 years from older than Baicheng's. The sum of their ages of all the three is 135 years. What is the age of each of them? So Baicheng's father is 26 years younger. 26 year younger means father is smaller than in age from grandfather. Let age of Baicheng's father, you consider the Baicheng's father is age X. He is 26 years younger than its his grandfather or Baicheng's grandfather. So Baicheng's grandfather is age is x plus 26, because jab father ki age hum x maan ke chal rahe hain aur wo younger hai 26 years. Younger ka matlab chota. Agar chota hai to grandfather usse bada hoga. Agar bada hoga to us case mein 26 add ho jayega. And Baicheng's age is 29 year old. Yani us father age is 29 year older than the Baicheng's. Baicheng's ki age se 29 year uske jo father hain wo bade hain. Agar bade hain to Baicheng ki age ab nikalenge to subtract karna padega hame 29, x minus 29 ho jayega. Ab according to question in tino ka sum given hai. Sum ka matlab add karna hai equals to diya hua hame 135 years. So x plus x 3 times x is there, so 3x ho jayega. 26 mein se 29 subtract karenge. ग्रेटर ना माइ नेगेटिव है 29 और 26 सब्ट्रैक्ट होगा 3 आ जाएगा माइनस 3 ये माइनस 3 है ट्रांसपोज करेंगे प्लस 3 हो जाएगा 135 में 3 ऐड करेंगे 138 आ जाएगा 3 मल्टीप्लाई में है डिवाइड में चला जाएगा 138 अपॉन 3 डिवाइड करेंगे 46 आ जाएगा x की वैल्यू 46 दैट मीन्स फादर सेज इज 46 ग्रैंडफादर सेज इज x प्लस 26 यानी x इज इक्वल टू 46 निकाला है 46 प्लस 26 यानी 72 ईयर्स एंड Baicheng सेज इज 46 माइनस 29 सो 46 में से 29 सब्ट्रैक्ट करेंगे 17 ईयर्स सो दिस इज इक्वेशन नंबर 11 क्वेश्चन नंबर 12 सो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन नंबर 12 15 years from now, Ravi's age will be 4 times his present age. What is Ravi's present age? So, जो हमें calculate करना होता है, उसको हम x लेके चलते हैं. यहाँ पे एक ही person दिया हुआ था रवि, तो हम let कर लेते हैं his present age is x years. अब अगर उसकी present age x years है, तो after 15 years, Ravi's age will be x plus 15. उसमें 15 add हो जाएगा. And according to question, उसने क्या कहा है कि आफ्टर 15 ईयर्स रवीज एज विल बी 4 टाइम्स ऑफ हिज प्रेजेंट एज सो 4 टाइम्स ऑफ प्रेजेंट एज एक्स 4 टाइम्स ऑफ एक्स 4 टाइम्स ऑफ एक्स मीन्स 4x एंड आफ्टर 15 ईयर्स हिज एज इज x प्लस 15 सो x प्लस 15 इज इक्वल टू 4x ट्रांसपोज दिस x
x is in plus. If we transpose it, we will get the minus x. So 4x minus x. Variable are same. X and x, we can subtract both them. If we subtract 4x minus x, we will get 3x because its coefficient is 1. 4 minus 1 is 3. 3x is equal to 15. We can transpose both the sides. 3x agar right hand side mein, to usko left hand side mein aur 15 left se right mein convert kiya ja sakta hai ek saath. So 3x is equal to 15. Hame x ki value chahiye. 3 is in multiplication. Took it in another side, transpose it. We'll get 15 upon 3. Agar 15 mein 3 ka divide karenge, 5 years. Ravi's present age is 5 years. So, it's our question number 12. Question number 13. A rational number is such that when you multiply it by 5 by 2 and add 2 by 3 to the product, you get minus 7 upon 12. What is the number? So, iske andar hume number calculate karna hai. वो इस तरह का नंबर है कि इफ़ वी मल्टीप्लाई दैट नंबर बाय 5 बाय 2 एंड एडिंग द प्रोडक्ट और रिजल्ट 2 बाय 3 वी विल गेट द रिजल्ट माइनस 7 बाय 12. सो लेट द नंबर इज x. अब उसने कहा था मल्टीप्लाई बाय 5 बाय 2, सो मल्टीप्लाई कर दिया हमने 5 बाय 2 से, 5 बाय 2 x हो गया. एंड एड 2 बाय 3 टू द प्रोडक्ट, यानी जो ये प्रोडक्ट आया था हमारे पास, इसमें 2 बाय 3 ऐड करेंगे. अब अकॉर्डिंग टू द क्वेश्चन, इन दोनों का जो रिजल्ट बना, यानी 5 बाई 2 से मल्टीप्लाई एंड 2 बाई 3 ऐड करने के बाद जो रिजल्ट आया, दैट इज माइनस 7 अपॉन 12. हमें इसको सॉल्व करना है. लीनियर इक्वेशन बनी है, x की वैल्यू फाइंड करनी है. x की वैल्यू फाइंड करने के लिए ये एडिशन में है 2 बाई 3, दूसरी साइड में जाएगा, सब्ट्रैक्शन में जाएगा. एड एंड सब्ट्रैक्ट के लिए, रेशनल नंबर्स के लिए या फ्रैक्शंस के लिए मैंने बताया था डिनोमिनेटर मस्ट बी सेम. इसके डिनोमिनेटर को सेम बनाएंगे. इसको 12 बनाने के लिए 4 से मल्टीप्लाई, 4 से डिवाइड कर दिया हमने. 4 टू द 8, 4 थ्री द 12, माइनस 7 और माइनस 8, क्योंकि डिनोमिनेटर सेम है तो एज इट इज हो जाएगा. माइनस 7 माइनस 8 ऐड हो जाएगा. माइनस 7 एंड माइनस 8 को ऐड करेंगे, माइनस 15 बाई 12 हो जाएगा. 2 इज इन डिवाइडेशन, अगर ट्रांसपोज करेंगे मल्टीप्लाई में जाएगा. 5 इज इन मल्टीप्लीकेशन, ट्रांसपोज करेंगे तो डिवाइडेशन में जाएगा. सॉल्व करेंगे, 5 थ्री द 12 एंड 2 सिक्स द 12, माइनस 3 बाई 6 हो जाएगा. इसको सॉल्व करेंगे, माइनस 1 बाई 2. सो द नंबर इज माइनस हाफ. द रेशनल नंबर इफ वी मल्टीप्लाई इट बाई 5 बाई 2 एंड एडिंग 2 बाई 3, वी विल गेट द रिजल्ट माइनस 7 बाई 12. इट्स योर क्वेश्चन नंबर 13. सो इन नेक्स्ट क्लास वी विल गो फॉर फर्दर क्वेश्चंस. टिल दैट ट्राई टू सॉल्व द एग्जांपल्स आल्सो ऑफ एक्सरसाइज 2.2. If you have any doubt, you just consider with me or consult with me about the examples. ये example हमें नहीं आया समझ में, या ये example हम नहीं कर पाए, but examples को solve करने की कोशिश कीजिए. अगर कहीं पर भी आपसे solutions में कोई problem आती है, then आपको days fix किए जा रहे हैं जिस दिन आप holiday हो, ये जो homework है वो check करवाने आएंगे, तो उसके according आप मेरे से consider कर सकते हैं. या ये कह सकते हैं कि जब आप, जब भी आपके पास व्हाट्सएप पर आप सेंड कर सकते हैं कि सर ये हमें प्रॉब्लम्स हैं, ये हमसे सॉल्व नहीं हुए, मैं उसको सॉल्व करके बताऊंगा. आप मेरे तक मैसेज कन्वे कीजिए कि ये एग्जांपल हमें समझ में नहीं आया, इस नंबर पेज पर है, मैं आपको उसको सॉल्व करके बताऊंगा. बट ट्राई टू सॉल्व देम, हमें प्रैक्टिस करनी पड़ेगी. मैथमेटिक्स ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें हमें प्रैक्टिस करने से ही क्वेश्चन समझ में आएंगे. अगर अभी प्रैक्टिस करोगे, आगे जाके मैथमेटिक्स बहुत ईजी है, हमें कहीं पर भी डाउट नहीं आएगा. बट अगर यहीं पे हम छोड़ देते हैं, यू नो लेट इट गो, हम चलने देते हैं, जैसे चल रहा है हो जाएगा, तो इट्स वेरी डिफ़िकल्ट. थैंक यू फॉर टुडे.